एक बार इंसानों और बर्ड्स में जंग हुई थी और बर्ड्स जीत गए। ये बात है 1932 की, ऑस्ट्रेलिया में। वहां ईमूज यानी बड़े पक्षी किसानों की फसल खा रहे थे। ऑस्ट्रेलिया की आर्मी मशीन गन्स लेकर उन्हें मारने गई, लेकिन ईमूज इतने तेज और शातिर थे कि 10,000 राउंड्स गोली चलाने के बाद भी वो हाथ नहीं आए। आर्मी को हार माननी पड़ी और वापस लौटना पड़ा। ईमूज वॉन द वॉर। कभी किसी मुर्गी से पंगा मत लेना। लाइक करो।